नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं नीरज कुमार कैथल और आप देख रहे हैं एजुकेशन एक्सपीरियंस एक्सपो यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हर्ट साउंड्स की। लेट्स बिगिन आवर टुडेज वीडियो। हर्ट साउंड्स। हर्ट से निकलने वाले टोटल 4 साउंड्स होते हैं, इन्हें हम यहां पर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हर्ट साउंड, जिसे हम S1 के नाम से जानते हैं। इस साउंड की उत्पत्ति ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वाल्व्स। एवी वाल्व यानी एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स के क्लोज होने पर जो साउंड उत्पन्न होता है उसे हम फर्स्ट हर्ट साउंड के नाम से जानते हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड लाउडेस्ट होता है एपेक्स पर। हर्ट का जो नुकीला पोर्शन होता है, टिप वाला पार्ट होता है, फिफ्थ इंटरकोस्टल पर स्थित लेफ्ट फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर जो मौजूद पार्ट होता है उसे एपेक्स कहते हैं। यहां पर S1 हर्ट साउंड या फर्स्ट हर्ट साउंड एकदम क्लियर या लाउडेस्ट सुनाई देता है। आइए डायग्राम में हम समझने की कोशिश करते हैं। यहां पर हमने हर्ट का रफ डायग्राम बनाया है जिसमें 2 अपर चैम्बर्स हैं, एट्रिया, राइट एट्रियम एंड लेफ्ट एट्रियम, और ये नीचे वाले हैं राइट वेंट्रिकल एंड लेफ्ट वेंट्रिकल्स। ये जो कलर्ड आप देख रहे हैं ये वॉल्स कहलाते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स। जब ये वॉल्स क्लोज होते हैं तो इनके क्लोजर के कारण फर्स्ट हर्ट साउंड जनरेट होता है। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व पाया जाता है इसे हम मिट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व के नाम से भी जानते हैं। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व पाया जाता है उसे हम राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व या ट्राइकस्पिड वाल्व के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं सेकंड हर्ट साउंड की। सेकंड हर्ट साउंड को हम S2 साउंड के नाम से भी जानते हैं। ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनार वॉल्स, हर्ट का S2 साउंड या सेकंड हर्ट साउंड सेमी ल्यूनार वॉल्स के क्लोजर के कारण जनरेट होता है। लाउडेस्ट एट बेस ऑफ हर्ट, S2 साउंड हर्ट के बेस पार्ट में लाउडेस्ट और क्लियर सुनाई देता है। आइए इस डायग्राम की बात करते हैं। हर्ट के इस रफ डायग्राम में जैसा कि हमने पहले बताया था, राइट लेफ्ट एट्रियम, राइट लेफ्ट वेंट्रिकल्स। अब जो राइट वेंट्रिकल है यहां से पल्मोनरी आर्टरी निकलती है। इन दोनों के बीच में जो वाल्व्स पाए जाते हैं उसे पल्मोनिक वाल्व या पल्मोनिक सेमी ल्यूनार वाल्व के नाम से जानते हैं। और लेफ्ट वेंट्रिकल और अरोटा, इन दोनों के बीच में पाए जाने वाले वाल्व को एरोटिक वाल्व के नाम से जानते हैं। पल्मोनिक वाल्व और एरोटिक वाल्व ये सेमी ल्यूनार टाइप के वाल्व्स हैं। इनमें जब क्लोजर होता है तो इनके क्लोजर के कारण हर्ट का सेकंड हर्ट साउंड S2 जनरेट होता है। आप चाहें तो इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आपके रिवीजन के लिए। अब बात करते हैं थर्ड हर्ट साउंड की। थर्ड हर्ट साउंड जिसे हम S3 साउंड के नाम से भी जानते हैं, या फिर इसे वेंट्रिकुलर गैलप या फिर प्रोटोडायस्टोलिक गैलप के नाम से भी जानते हैं। प्रोटोडायस्टोलिक गैलप। S3 sound heard if ventricular wall compliance is decreased and structures in ventricular wall vibrate. This can occur in conditions such as heart failure or valvular regurgitation. S3 साउंड कब प्रोड्यूस होता है? जब वेंट्रिकुलर वॉल कंप्लायंस डिक्रीज हो जाए और वेंट्रिकुलर वॉल में मौजूद स्ट्रक्चर्स में वाइब्रेशन हो, इस समय S3 साउंड प्रोड्यूस होता है। एग्जाम्पल के लिए हार्ट फेलियर या वाल्व्यूलर रिगर्गिटेशन। हार्ट फेलियर और वाल्व्यूलर रिगर्गिटेशन कंडीशंस के अंदर
वेंट्रिकुलर वॉल कंप्लायंस डिक्रीज हो जाता है और वेंट्रिकुलर वॉल में स्थित स्ट्रक्चर्स में वाइब्रेशंस होते हैं जिसके कारण S3 साउंड प्रोड्यूस होता है। सिंपली हम इस चीज को समझे तो जब किसी पर्सन के अंदर हार्ट फेलियर होगा, हार्ट फेलियर का मतलब है हार्ट बॉडी डिमांड के अकॉर्डिंग बॉडी में ब्लड सप्लाई नहीं कर पाना। जब किसी पर्सन के अंदर फ्लूइड ओवरलोड हुआ जिसके कारण मान लीजिए हार्ट फेलियर हुआ, तो हार्ट पूरी ताकत से कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, लेकिन ओवरलोड के कारण कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट नहीं हो पाएंगे, वॉल्वुलर कंप्लायंस होगा और वहां पर मौजूद स्ट्रक्चर्स में कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीट ना हो पाने के कारण वाइब्रेशंस आएंगे और इस समय S3 साउंड प्रोड्यूस होगा। नेक्स्ट पॉइंट, however S3 may be normal in individual age below 30 years। कुछ केसेस में ऐसा देखा गया है कि कुछ पर्सन्स में जो जिनकी एज 30 साल से कम है S3 साउंड पाया जाता है और वो बिल्कुल नॉर्मल होते हैं। सो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आपके रिवीजन के लिए। अब बात करते हैं लास्ट फोर्थ हार्ट साउंड की। फोर्थ हार्ट साउंड को आप S4 के नाम से भी जानते हैं। इसे हम एट्रियल गैलेप भी कहते हैं, इसे हम प्रीसिस्टोलिक गैलेप भी कहते हैं। आइए जानते हैं S4 साउंड कब प्रोड्यूस होते हैं। मे बी हियर्ड ऑन एट्रियल सिस्टोल इफ रेसिस्टेंस टू वेंट्रिकुलर फिलिंग इज प्रेजेंट। जब हमारे हार्ट के अपर चैम्बर्स यानी एट्रियम्स या एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वहां से ब्लड वेंट्रिकल्स में जाता है। अगर वेंट्रिकल्स में जाने के दौरान किसी तरह का रुकावट या रेसिस्टेंट मौजूद है, उसके कारण S4 साउंड प्रोड्यूस होते हैं। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ब्लड जाएगा वेंट्रिकल्स में। अगर यहां पर कहीं पर किसी प्रकार की रुकावट है तो इसके कारण S4 साउंड प्रोड्यूस होंगे। नेक्स्ट पॉइंट, इट इज एबनॉर्मल हार्ट साउंड। S4 साउंड को हम एबनॉर्मल हार्ट साउंड मानते हैं। अब बात करते हैं इसकी कॉजेस के। S4 साउंड के इंपॉर्टेंट कॉज क्या क्या हो सकते हैं। कार्डियक हाइपरट्रॉपी। हाइपरट्रॉपिक शब्द का मतलब होता है, कार्डियक हाइपरट्रॉपी का मतलब है सेल्स का नॉर्मल से साइज में बढ़ जाना। हाइपरट्रॉपी का मतलब है इंक्रीज इन द साइज ऑफ सेल। कार्डियक सेल्स का साइज बढ़ जाता है जिसके कारण S4 साउंड प्रोड्यूस हो सकता है। डिजीज्ड और इंजर्ड वेंट्रिकुलर वॉल्व। यदि वेंट्रिकुलर वॉल्व में किसी प्रकार का डिजीज हो जाए या फिर वेंट्रिकुलर वॉल्व इंजर्ड हो जाए किसी कारण से, तो वहां पर S4 साउंड प्रोड्यूस हो सकता है। आप चाहें तो इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आपके रिवीजन के लिए। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने एम्स नॉर्सेट एग्जाम 2021 के रिगार्डिंग चारों हार्ट साउंड्स को शॉर्ट एंड स्वीट में एक्सप्लेन किया है। इसी तरह की वीडियोस हम रेगुलरली अपलोड कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें। इस वीडियो के बारे में अपने दोस्तों को बताएं, अपने व्हाट्सएप ग्रुप या फेसबुक पर, टेलीग्राम में शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, ऑल द बेस्ट।